नमस्कार, आपका स्वागत है माटी पीएस ऑन एयर पाठशाला में। टुडे वी विल राइट जीके रिटन कॉपी लेसन 12 यंग वंस, लेसन 13 होम्स ऑफ एनिमल एंड लेसन 14 साउंड्स ऑफ एनिमल्स। पेज नंबर 18 जो आपको माटी ऐप के ओन डिमांड में दिया हुआ है। एंड वी विल लर्न जीके एंड कन्वर्सेशन बुक लेसन 12 young ones, lesson 13 homes of animal and lesson 14 sounds of animals. Let's get started. For that we are using page number 14. Lesson 12 young ones. आज हम young ones के बारे में पढ़ेंगे। Question number first, what is the young one of a cat called? Cat के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? Answer, the young one of a cat is called a kitten. कैट के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? किटन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकेंड, व्हाट इज द यंग वन ऑफ ए काउ कॉल्ड? काउ के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ ए काउ इज कॉल्ड अ कल्प। काउ के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? कल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, व्हाट इज द यंग वन ऑफ ए हॉर्स कॉल्ड? हॉर्स के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द एनिमल वन ऑफ अ हॉर्स इज कॉल्ड अ फॉल। हॉर्स के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? फॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ डक कॉल्ड? डक के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ ए डक इज कॉल्ड अ डकलिन। डक के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? डकलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, व्हाट इज द यंग वन ऑफ ए गॉड कॉल्ड? गॉड के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ ए गॉड इज कॉल्ड अ किड। गॉड के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? किड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ शीप कॉल्ड? शीप के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ अ शीप इज कॉल्ड अ लैम्ब। शीप के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? लैम्ब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ हैन कॉल्ड? हैन के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ अ हैन इज कॉल्ड अ चिकन। हैन के बच्चे को क्या बोलते हैं? चिकन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ पिग कॉल्ड? पिग के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ अ पिग इज कॉल्ड अ पिगलेट। पिग के बच्चे को क्या बोलते हैं? पिगलेट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ डॉग कॉल्ड? डॉग के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ अ डॉग इज कॉल्ड अ पपी। डॉग के बच्चे को क्या बोलते हैं? पपी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ डियर कॉल्ड? डियर के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ अ डियर इज कॉल्ड अ फॉन। डियर के बच्चे को क्या बोलते हैं? फॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ लायन कॉल्ड? लायन के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ अ लायन इज कॉल्ड अ कब। लायन के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? कब। एंड लास्ट क्वेश्चन नंबर 12, व्हाट इज द यंग वन ऑफ अ कैमल कॉल्ड? कैमल के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? आंसर, द यंग वन ऑफ अ कैमल इज कॉल्ड ए काल्फ। कैमल के बच्चे को हम क्या बोलते हैं? काफ। नेक्स्ट पेज नंबर 15, लेसन नंबर 13 होम्स ऑफ एनिमल। एनिमल्स के घर के बारे में आज हम पढ़ेंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, वेयर डज अ टाइगर लिव? टाइगर कहाँ रहता है? आंसर, अ टाइगर लिव्स इन अ केव। टाइगर कहाँ रहता है? केव में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकेंड, वेयर डज अ रैट लिव? रैट कहाँ रहता है? आंसर, अ रैट लिव्स इन अ होल। रैट कहाँ रहता है? होल में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, वेयर डज अ लायन लिव? लायन कहाँ रहता है? आंसर, अ लायन लिव्स इन अ डेन। लायन कहाँ रहता है? डेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ, वेयर डज अ डॉग
live? डॉग कहाँ रहता है? आंसर, अ डॉग lives in a kennel. डॉग कैनल में रहता है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, वेयर डज अ बर्ड लिव? बर्ड कहाँ रहते हैं? आंसर, अ बर्ड लिव्स इन अ नेस्ट. बर्ड कहाँ रहती है? नेस्ट में. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, वेयर डज अ हॉर्स लिव? हॉर्स कहाँ रहते हैं? आंसर, अ हॉर्स लिव्स इन अ स्टेबल. हॉर्स कहाँ रहते हैं? स्टेबल में. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, वेयर डज अ शीप लिव? शीप कहाँ रहते हैं? आंसर, अ शीप लिव्स इन अ पेन. शीप कहाँ रहती है? पेन में. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, वेयर डज अ हैन लिव? हैन कहाँ रहती है? आंसर, अ हैन लिव्स इन अ कूप. हैन कहाँ रहती है? कूप में. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, वेयर डज अ हनी बी लिव? हनी बी कहाँ रहती है? आंसर, अ हनी बी लिव्स इन अ हाइव. हनी बी कहाँ रहती है? हाइव में. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, वेयर डज अ रैबिट लिव? रैबिट कहाँ रहती है? आंसर, अ रैबिट लिव इन ए बरो. रैबिट कहाँ रहता है? बरो में. एंड लास्ट क्वेश्चन नंबर 11, वेयर डज अ काउ लिव? काउ कहाँ रहती है? आंसर, अ काउ लिव इन अ शेड. काउ कहाँ रहती है? शेड में. नेक्स्ट पेज नंबर 16, लेसन 14, साउंड्स ऑफ एनिमल्स. आज हम पढ़ेंगे साउंड्स ऑफ एनिमल्स के बारे में. क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट साउंड डज अ कैट मेक? कैट का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ कैट म्याऊज. कैट कैसे करती? म्याऊज. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट साउंड डज अ मंकी मेक? मंकी का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ मंकी हूप. मंकी कैसे करता है? हूप. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, व्हाट साउंड डज अ डॉग मेक? डॉग का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ डॉग बार्क. डॉग का साउंड कैसा होता है? बार्क. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट साउंड डज अ काउ मेक? काउ का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ काउ मूज. काउ कैसे करती है? मूज. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट साउंड डज अ कॉक मेक? कॉक का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ कॉक क्राउज. कॉक कैसे करता है? क्राउज. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट साउंड डज अ गॉट मेक? गॉड का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ गॉड ब्लिट्स. गॉड का साउंड कैसा होता है? ब्लिट्स. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, व्हाट साउंड डज अ डंकी मेक? डंकी का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ डंकी प्रेस. डंकी का साउंड कैसा होता है? प्रेस. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, व्हाट साउंड डज अ स्पैरो मेक? स्पैरो का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ स्पैरो ट्रिप्स. स्पैरो कैसे करती है? ट्रिप. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, व्हाट साउंड डज अ लायन मेक? लायन का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ लायन रॉर. लायन का साउंड कैसा होता है? रॉर. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, व्हाट साउंड डज अ क्रॉ मेक? क्रॉ का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ क्रॉ काव. क्रॉ का साउंड कैसा होता है? काव. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, व्हाट साउंड डज एन एलिफेंट मेक? एलिफेंट का साउंड कैसा होता है? आंसर, एन एलिफेंट ट्रम्पेट्स. एलिफेंट का साउंड कैसा होता है? ट्रम्पेट्स. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, व्हाट साउंड डज अ फ्रॉग मेक? फ्रॉग का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ फ्रॉग क्रॉक्स. फ्रॉग का साउंड कैसा होता है? क्रॉक्स. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, व्हाट साउंड डज अ डक मेक? डक का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ डक क्वैक्स. डक का साउंड कैसा होता है? क्वैक्स. एंड लास्ट क्वेश्चन नंबर 14, व्हाट साउंड डज अ हॉर्स मेक? हॉर्स का साउंड कैसा होता है? आंसर, अ हॉर्स नीज. हॉर्स का साउंड कैसा होता है? नीज. नाउ वी आर यूजिंग GK written copy, page number 18, question number 1, tick the correct answer. First, the young one of a cow called as dash. cow का बच्चा कौन होता है? A calf, B fawn. calf, तो हम यहाँ टिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे calf. नेक्स्ट सेकेंड, rat live in a. rat कहाँ रहता है? A cave, B हॉल. तो हम यहाँ हॉल पर टिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे हॉल. एंड लास्ट थर्ड,
व्हाट साउंड डज अ डक मेक? डक का साउंड कैसा होता है? ए क्वैक, बी रॉर। डक का साउंड कैसा होता है? क्वैक। तो हम यहाँ टिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे क्वैक। मार्टी ऐप के ओन डिमांड में जीके रिटर्न कॉपी में पेज नंबर 18 आपको दिया हुआ है। आपको उसी को देख के वर्क कंप्लीट करना है। Thanks for watching. So I hope this video is helpful. Write on the comments. Give me your feedback. If you have any question regarding this video, I will happy to answer. Also like, share and comment. Have a nice day.